अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल लेटेस्ट फैशन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे और ढेरों खुशियों से नवाजे, आमीन। फ्रेंड्स, आज आपको इस वीडियो में बाजू डिज़ाइन मीन स्लीव डिज़ाइन देखने को मिलेंगे। आज की वीडियो में आपको ये बताया जाएगा कि हम कैसे अपने सूट को खूबसूरत बना सकते हैं, मीन कैसे उनकी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। हमारे पास जो भी ज़्यादातर फैब्रिक्स होते हैं वो ज़्यादातर सिंपल होते हैं। आया कि हमने उसे ख़ुद खूबसूरत बनाना होता है कि हम उसे ख़ुद कैसे डेकोरेट कर सकते हैं या ख़ुद अपनी पर्सनैलिटी को कैसे ग्रूम कर सकते हैं। किसी भी हम हजूम में जाएं या किसी भी हम जगह पे जाएं, किसी फंक्शन में, किसी इवेंट में जाएं, तो हर लड़की का ज़्यादातर यही डिसीजन होता है कि उसकी अच्छी ड्रेसिंग हो। मीन हर कोई यही चाहता है कि वो अपने आप को ज़्यादा अच्छा नज़र आए, उसकी पर्सनैलिटी ग्रूम हो। तो उसके लिए आज हम इस वीडियो में आपको सिर्फ डिज़ाइनिंग के बारे में बताएंगे। आप देख सकते हैं आपको इस वीडियो में जितने भी डिज़ाइन दिखाए गए हैं, किसी में कफ, किसी में कटावर, किसी में अम्ब्रेला, मीन किसी में स्पीकर, हर तरह की बाजू की डिज़ाइनिंग दिखाई गई है। आगे उनको फर्दर कैसे डेकोरेट किया गया है, वहाँ पे गोटे की पट्टी, समोसा लेस, प्लेट्स, पिन टक या उसके अलावा वहाँ पे किसी डोरी का इस्तेमाल करके या उसके ऊपर किसी लेस को लगा के और उसके साथ साथ शटल लेस लगा के या उन बाजू में कटावर डाल के उनको घर में बनाए गए किसी कपड़े की डिज़ाइनिंग की मदद से कफ टाइप दे के या वहाँ पे कोई बटन टसल्स लेस लगा के या फिर उनमें स्लीव्स में कट डाल के शोल्डर तक या उसके अलावा उसके ऊपर छोटी छोटी बारीक लेसेस का इस्तेमाल करके या वहाँ पे बटन लगा के या उनमें कटावर टाइप शेप देके उनको बहुत ही खूबसूरत और नुमाया किया गया है। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगी। जैसे भी लगी हो कमेंट में बताइएगा।